एक तांत्रिक ने धारदार हथियार से सांप के सर से नागमणि को निकाला। उसने अपनी छोटी उंगली को काटा और टप टप टपकते हुए खून से उसने नागमणि को भिगाया और मंत्र पढ़ना चालू कर दिया। तांत्रिक जितना मंत्र पढ़ता, नागमणि उतना ठंडी होती जाती। जब प्रक्रिया पूरी हुई तो उसने नागमणि को हवा में उछाल दिया। नागमणि हवा में उड़ने लगी। तभी नागमणि से एक तीव्र रोशनी निकली और तांत्रिक को दुनिया का बहुत बड़ा रहस्य पता चला कि इरेजर कभी खत्म नहीं होता है, वो खो जाता है।